हाय फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। एक दूसरा न्यू वीडियो पे ये एक तो फॉल्ट फाइंडिंग वीडियो है। ये चावलर सेल है। अभी सुबह हुआ है, मतलब 7 नहीं बजे है अभी। ये देखिए अभी 7 नहीं बजे है। ये चावलर का सेल है। इसका प्रॉब्लम इतना मतलब अब समझ के बाहर का प्रॉब्लम है इसका। तो रात भर लगा इसको समझ में। मुझे 2-3 दिन से गाड़ी खड़ा है, तो 4-5 दिन हो गया। मतलब 5 तारीख को गाड़ी आया था। तो आज तक इसमें प्रॉब्लम है कि ये जो ब्लिंक करता है, हीटर प्रॉब्लम अभी ब्लिंक नहीं करता है। कभी कभी ब्लिंक करता है, वो गाड़ी स्टार्ट नहीं, राउंड ले रहा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा है। अभी स्टार्ट हो जा रहा है। कभी कभी ये प्रॉब्लम होता है 2 किलोमीटर, कभी 5 किलोमीटर, कभी 10 किलोमीटर चलने से ये लाइट ब्लिंक करता है। ठीक है, स्कैनर में उसका फॉल्ट आ रहा है। अभी देखो गाड़ी कितना स्टार्ट है, दिखा देते हैं आपको। पहले गाड़ी स्टार्ट करके, गाड़ी अभी स्टार्ट कंडीशन में है, अभी स्टार्ट हो रहा है लेकिन गाड़ी में फॉल्ट आ रहा है। पहले जब गाड़ी हमारा पास आया, देखिए गाड़ी ये पूरा टोटल स्टार्ट है। ये वाला ये जो प्रॉब्लम देखो, गाड़ी टोटल स्टार्ट है अभी। गाड़ी का ऐसे भी कोई, ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा, समझ में एक वीडियो को स्किप मत करना। थोड़ा समझा रहा हूँ। ये जो प्रॉब्लम है ना, ये 100% मतलब फॉल्ट कोड दिखाता नहीं। फॉल्ट कुछ और जगह में है, को दिखाता है कुछ और। मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ। स्कैनर पहले कनेक्ट कर देता हूँ, आपको दिखा देता हूँ कि प्रॉब्लम क्या है। ये देखो, ये थिंग या छोटा वाला है, ये बड़ा वाला है। अभी लाए हैं 6 तारीख को। ये हमने कनेक्ट कर लिया है आपको दिखाने के लिए। पहले जब फॉल्ट था, ये देखिए, ये फॉल्ट था P0672 1690 1676 P06 8A ये नहीं आ रहा था, पहले ये आ रहा था। तो ये क्या प्रॉब्लम हुआ, जब हम उसका जो मेन रिले है खोला, तब ये फॉल्ट कोड आया, नहीं तो ये फॉल्ट कोड नहीं आ रहा था। तो ये जो P1690 और 1676 P1690 1676 ये फॉल्ट कोड दोनों मतलब ये कट नहीं रहा है। कभी जब गाड़ी 7-8 किलोमीटर चल जाता है, ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा, मैं आप करना। ये सुबह आके आपके लिए वीडियो बनाते हैं। आपका मेरा जितना मिस्त्री लोग हैं, मिस्त्री भाई लोग हैं, उनको को थोड़ा तकलीफ ये काम में होता है। ये अभी दिखते हैं। अमेरिकन में जाएंगे, चावलट में जाएंगे कि ये जो फॉल्ट है ये 100% मतलब कभी कभी चल जाता है, कभी कभी। हम तो कल गए थे चेकिंग पे, वीडियो नहीं बनाया था लेकिन चेकिंग पे गए थे। यहाँ से 7-8 किलोमीटर होगा। बंद कर दिया तो स्टार्ट नहीं हुआ, फिर ठंडा हुआ तो स्टार्ट हुआ। हम सोचा कि इंजन में कोई प्रॉब्लम होगा, उसका ये लाइन में हम साफ कर दिए हैं। हमको सिर्फ इंजन में जाना है, इंजन को स्कैन करना है। 1.3 मैनुअल ट्रांसमिशन, उसकी ईमो में कोई भी फॉल्ट नहीं आ रहा था। रीड फॉल्ट कोड, डिस्प्ले। ये जो फॉल्ट कोड, ये हीटर ब्लॉक आता है सुबह सुबह, तो ये आ जाएगा। ये कोई बात नहीं। ये क्लियर होने के बाद देखिए, ये क्लियर होने के बाद फिर आ जाता है। देखो फॉल्ट कोड क्लियर हो गया, अभी कुछ नहीं है। अभी ये देखो फॉल्ट कोड कट गया, फिर बैक करेंगे। अभी स्टार्ट तो हो रहा है, स्टार्ट का कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा लंग लगता है तो हो जाता है। सारे कपलर, ये जितना भी कपलर है
ये जितना भी कपलर है सबको खोला, इसको खोला, इसको भी खोला, मैनिफोल्ड प्रेशर सेंसर, एब्सोल्यूट प्रेशर सेंसर, इंटेक एयर इंटेक प्रेशर सेंसर, सबको खोला एक एक करके, सबका कपलर खोला। वही कोड किस में आता है, ये जो कोड आता है ये कोड किससे आता है माफ़ करना भैया। तो ये मिस्त्री को सिर्फ दिखाने के लिए ज़्यादा फॉल्ट इसमें रहता है, तो ये फॉल्ट दिखाना ज़रूरी है। तो ये जो फॉल्ट है अभी देखो क्लियर डीटीसी है, कोई डीटीसी नहीं है, कोई भी डीटीसी नहीं है, कोई भी डीटीसी नहीं। ये हीटर ब्लॉक का है, ये हीटर ब्लॉक एक का प्रॉब्लम, 2 4 का प्रॉब्लम है। ये तो क्लियर हो जाता है। इसका कोई डीटीसी नहीं आ रहा है इधर, इसमें कुछ प्रॉब्लम है ही नहीं। मतलब ये तो हीटर ब्लॉक 2 चेंज हुआ, इसके लिए स्टार्ट का कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं सारे कपलर खोला, एक एक कपलर खोला, एक कपलर खोल के दिखा। जब ईमो का कपलर ये देखो ईमो खोला हुआ है, मैं खोला था उसको, देखो ये खोल देने से गाड़ी स्टार्ट है, कोई बात नहीं। ये गाड़ी स्टार्टिंग का जब गाड़ी स्टार्ट होता है तो ये मतलब ये इसको सिग्नल दे के फिर ये छोड़ देता है ये वाला कपलर। देखो ये जो कोड आता अभी बंद कर देंगे, अभी देखो इसको खोल दिया, ये जैसे चालू हो रहा है ये ऐसे ही चालू हो रहा है। देखो अभी वही कोड आएगा जो कोड हम बोल रहे थे। देखो ये 2 कोड ये मतलब ये ईमो का प्रॉब्लम डायरेक्ट नहीं लिख रहा है। ये जो फॉल्ट है आपको DTC 1676 1690 इसी का फॉल्ट कोड है। तो एक एक करके खोला, सबका कपलर खोला। जब ये कपलर खोला तो ये फॉल्ट आ गया। देखिए ये इसी तरह का मैं तो देखा, कभी लूज भी नहीं हो रहा है। देखो ये गाड़ी स्टार्ट है, गर्म होने से एक ही फॉल्ट है, गर्म होने से ईमो काम नहीं कर रहा है या इसका ट्रांसपोंडर काम नहीं कर रहा है। हम चाबी का भी चेक कर देंगे, चाबी को खोलेंगे, ट्रांसपोंडर गलत होगा तो देखेंगे क्या है इसमें, ठीक है। ये देखिए चाबी को हम खोल दिए, ट्रांसपोंडर हमको दिखना है क्या ये फॉल्ट कोड चाबी के लिए आ रहा है क्या ईमो के लिए आ रहा है, एक एक करके चेक करेंगे। वो अभी चाबी बंद है इसीलिए फॉल्ट कोड नहीं जा रहा है। देखते हैं, देखिए ये फॉल्ट कोड कभी कभी आ रहा है। हम देखेंगे चाबी के लिए आ रहा है या रिमोट के लिए आ रहा है। पहले क्लियर कर देते हैं। देखो क्लियर करने से कट जाता है, फिर कभी कभी रीड नहीं कर पाता है जब ईमो, ये आ जाता है। देखो ये अभी आ गया, ये अभी तार का प्रॉब्लम दे रहा, ठीक है। अभी यहाँ पे ईमो है, मतलब इसी में भी लगा है। देखिए ये ईमो है, यही फॉल्ट कोड इमोबिलाइज नो सिग्नल, ये फॉल्ट कोड हमारा नहीं आ रहा था। मतलब ये जब चाबी हम इसको खोल देते हैं, इस ट्रांसफार्मर खोल के ले जाते हैं, तभी ये स्टार्ट नहीं हो रहा है। ये सिग्नल आ जाता है, सॉरी ये सिग्नल आ जाता है। अभी डिटेल्स क्लियर फिर करेंगे। ये फॉल्ट फाइंडिंग वीडियो है, पूरा लास्ट तक देखिए, आपको कंप्लीट का उसका नॉलेज मिल जाएगा। इमोबिलाइजर नो सिग्नल, इमोबिलाइजर नो सिग्नल दिखा रहा है अभी भी। ये फॉल्ट को पहले क्लियर करेंगे। क्लियर DTC, अभी कोई फॉल्ट कोड नहीं है। हम इसमें कंफर्म हो गए तो ये ईमो का सिर्फ
प्रॉब्लम है। चाबी हमारा सही है, हम जो जाएंगे चाबी वाला भैया को बोलेंगे आपको ईमो का उसका काम नहीं कर रहा। जब गर्म हो जाता है तो ईमो काम नहीं कर रहा है। थैंक यू फॉर वाचिंग। तो ये फॉल्ट फाइंडिंग वीडियो हम बना लिए इसीलिए, तो आपको एक मैसेज आएगा कि आपका आइडिया हो जाएगा क्या ईमो में फॉल्ट है या चाबी में फॉल्ट है। देखने के लिए धन्यवाद। ये वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। ठीक है, जय जगन्नाथ।